हेलो किड्स। आज हम इस ड्राइंग ट्यूटोरियल में डॉग बनाना सीखेंगे। चलते हैं ड्राइंग की तरफ। डॉग को ड्रा करने के बाद अब हम इसमें कलर्स करेंगे। डॉग में हम ब्राउन और रेड कलर करेंगे।
किड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।